बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आपको सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है तो आप सर्दियों में ड्राई फ्रूट्स, खजूरें, शहद और ज़ैतून का इस्तेमाल करें। ये ज़रूरत से ज़्यादा सर्दी का बेहतरीन इलाज है। सर्दियों में हलवा जात खाएं, दूध में शहद मिलाकर पिएं। सर्दियों से बचने के लिए बेहतरीन खुराक फ़िश है। कुदरती चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और हर उस चीज़ से अपने आप को बचाएं जो रिफाइंड और प्रोसेस्ड है। केमिकल से बनी हुई चीज़ें हमारे जिस्म में बीमारियों का सबब बनती हैं। सीज़नल फूड्स का इस्तेमाल करें। सीज़नल फूड हमें हर उस बीमारी से बचाते हैं जो मौसम की तब्दीली की वजह से होती है। जज़ाकल्लाहु खैर।